इस घोंसले से एक अंडा नीचे गिरता है। लेकिन पहले ये कमाल का घोंसला देखें जो कि एक हॉर्नेरो बर्ड ने बहुत ही मेहनत से बनाया है। जैसे ही बारिश होती है तो ये बर्ड्स गीली मिट्टी और घास से ये शानदार घोंसला बनाते हैं। इस घोंसले में बच्चों के रहने के लिए अलग जगह बनाई गई है ताकि वो शिकारियों से बच सकें। दूसरे परिंदे भी इनके घोंसले पर गहरी नजर रखते हैं और ऐसा क्यों है वो अभी आपको पता चल जाएगा। जैसे ही हॉर्नेरो बर्ड्स अपना खाना तलाश करने के लिए घोंसला छोड़कर जाते हैं तो एक काऊ बर्ड इनके घोंसले में घुस जाती है। उसको अपनी जिम्मेदारी किसी और पर डालने की आदत है क्योंकि वो खुद अपने अंडों पर बैठने वाला कष्ट नहीं उठाना चाहती। वो अंडा देकर उड़ जाती है। लेकिन हॉर्नेरो बर्ड्स भी चालाक हैं। वो वापस आकर इस अंडे को बाहर फेंक देते हैं। अगर हॉर्नेरो बर्ड्स का घोंसला आपको पसंद आया तो लाइक करें।